सांस है जब तलक ना रुकेंगे कदम, चल पड़े हैं तो मंजिल को पा जाएंगे। जान प्यारी नहीं है वतन से हमें, मरते मरते सभी को बता जाएंगे। ऐ वतन, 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 ऐ वतन। अच्छा, जो दीपक पांडे जी का हुआ है, क्या उस कार्यक्रम में भी मोदी जी जाएंगे, ऐसी कुछ संभावनाएं हैं? अब देखिए, इसलिए संभावना इसलिए नहीं बनती है कि अब मैं पूछ करके बताऊँगी अपनी क्या मोदी जी पहले बनारस रहेंगे, तब यहाँ रहेंगे, तो गाजियाबाद रहेंगे, इस 7 साल में प्रो इंडिया लेकर आ रहा है शहीदों की आवाज। यदि आप शहीदों को श्रद्धांजलि तथा राष्ट्रीय एकता, अखंडता, समन्वय बनाए रखना चाहते हैं तो आप अपने कर्तव्य, वाणी और कर्म के द्वारा राष्ट्र को एकजुट करने में हमारी मदद करें। यह आपका मंच है और एक आवाज शहीदों के नाम। वंदे मातरम।